तो आप लोग वीडियो तो देख ही चुके होंगे। ये देखिए, ये है आपको भोटे कोसी से त्रिशूरी नदी पर आया और ये हमारे गोपालगंज का प्रॉब्लम देगा। बाढ़ जो आया है पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, सारण, वैशाली, मुजफ्फरपुर, ये सब प्रॉब्लम आने वाले हैं। और ये मेरा क्लास चल रहा है, फ्री में PDF मिलता है और अच्छी तरह से इसमें ट्रिक से आपको याद करा, एक एक चीज़ को याद करा दिया जाएगा ट्रिक से। और फ्री PDF लेना ना भूलें टेलीग्राम पर। तो चलिए, जय हिंद जय भारत, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में आपके साथ, करंट वाले क्लास में।